सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू चैनल एंड गाइस आज हम खेल रहे हैं माइनक्राफ्ट ऑन आवर सर्वाइवल सीरीज जिसका नाम है डाला हुआ लक। एंड गाइस आज हम उसमें बनाएंगे एक विलेजर हॉल, ट्रेडिंग हॉल। एंड वर्ल्ड अपना खुल रहा है। मैंने उसका पूरा सामान इकट्ठा कर लिया 2 दिन पहले का। उसमें मैंने लिया है स्टोन एंड जंगल वुड। अपना वर्ल्ड हो गया है ओपन। ये रहा मेरा बेड। ये मैंने थोड़ी सी इधर चेस्ट वगैरह लगाई है, कोई स्टोरेज की कमी हो रही थी। अभी तक एक ही चेस्ट में सामान है जिसके अंदर वुड है। एंड ये मैंने थोड़ी सी वुड ली थी बोट्स वगैरह के लिए। पहले तो पूरी इन्वेंट्री साफ कर लेते हैं। तो खाली है नहीं, इसी चेस्टों में भरते हैं। सबसे नीचे वाली ये यहाँ पे पिलेजर्स आए थे। ये एमराल्ड मैंने ट्रेड किया कोल के बदले। ये ऑब्सीडियन में लाया था, लेदर गया। ये फूड रखते साथ, ये भी रखो, ये भी रखो, ये भी रखो। ये बोट साथ रखो, ये भी रखो। गिर गया फूड, सारा साथ ही रखो, फूड खत्म हो जाएगा। ये थोड़ा सा स्टोन पड़ा है मेरे पास। एंड पहले तो थोड़ी सी वुड निकाल लेते हैं। एंड जिसको नहीं पता, मैंने ढेर सारी बोस क्राफ्ट करके ये ओपीएस्ट बो बनाई है जो कि मुझे कुक फूड देती है क्योंकि इसमें लगा है फ्लेम। एंड मैंने वेट भी थोड़ी सी हार्वेस्ट की है। एंड मुझे अब स्टोन ढूंढना पड़ेगा कहाँ पे था मेरा। एंड ये गाइस मैंने किया है, ये मेरे फिल्चाली पिकेक्स से मैं ये पूरा एमएसी शार्ड लाया। ये दिखाता हूँ आपको, ये देखो एमएसी क्लस्टर एक्स को इधर रखते हैं अभी। अबे फालतू का क्यों। एंड ये गाइस मैंने वैसे ही घूम रहा था, बारिश थी एंड वहाँ पे एक आया ड्राउन ज़ॉम्बी ट्राइडेंट के साथ। मेरे स्वॉर्ड में लूटिंग 2 है एंड मैंने उससे मारा एंड वो मुझे ट्राइडेंट दे गया। आई एम सो हैप्पी आई गॉट ट्राइडेंट। ओके इसमें है नहीं। गाइस मैं पूरा सामग्री लेके मिलता हूँ आपसे। एंड ये गाइस मेरी आयरन की पिकैक्स फॉर्च्यून 2 वाली, खासकर इससे एफिशिएंसी भी मिल जाए मुझे। सो गाइस मैंने सारी सामग्री नहीं निकाली, थोड़ा सा सामान लिया जैसे 2 स्टैक वुड और ये। एंड एरिया मैंने क्लियर किया था शायद कहीं पे, तो पहले मैं वहां पर पहुंचता हूँ। ट्राइडन यूज करते, पहले मैं वो जगह पे पहुंचता हूँ फिर मिलता हूँ गाइस। इसको मेरी ओपी बो से मारेंगे। वुड यहीं पे था शायद, केव के पास नहीं बनाना। ये गाइस ये जो आप देख रहे लाइंस, यहाँ पे मैं बाद में एक शुगर केन फार्म बनाऊंगा जिसके लिए मेरे पास शुगर केन है। कहाँ पे गया यार वो एरिया, पहले तो सो लेते हैं जाकर। लेट्स गो। दूसरी भाई साहब पंच 2 लग गया ओपी एंड पावर 4। पावर 5 होती तो और भी ओपी था। एंड गाइस मैं आपको शुगर केन दिखाता हूँ कहाँ पे लगा है मेरा। मैं थोड़ा सा लाया था, उसको ग्रो कर करके इतना लगा लिया मैंने, अभी ग्रो हो चुका है इसको। ये गाइस मैंने बनाया था बैम्बू। एंड यहाँ पे भी कोई बैम्बू उधर अच्छे लग नहीं रहे थे, अकेले जैसे बैम्बू खुले में थे। ओ भाई रात हो गई। क्रीपर क्रीपर देखा गाइस, 1 अटैक डाइड क्रीपर। मुझे लगा गन पाउडर दे जाएगा। पहले तो सो जाते हैं। गाइस जिसने लास्ट वीडियो में देखी वो हमारा हॉर्स, जिसको मैं अभी अपने नए घर में शिफ्ट करूंगा। अभी चलना ऊपर, वो डैमेज रहेगा। ये गाइस मुझे क्यों ऐसे हो रहा है, मैंने अभी कल चिकन से इतने सारे ब्रीड किए थे एंड फिर से थोड़े से रह गए। एंड शीप्स भी, इतनी सारी शीप्स थी मैंने ब्रीड की। एंड पिग पिग मारते हैं। ओ भाई 2 देख गया एंड
तू छुपा पड़ा है। वो ले लिया ना मैंने। इस एनिमल्स को मार मार के इतनी एक्सपी बना ली है, कभी भी सूची ना होगी एरिया गाइस। फिर यहीं पे बनाना शुरू करते हैं एंड एरिया करते हैं क्लियर। फर्स्ट ऑफ थिंग मेरी ओपी शवल किधर है, ये रही। इस पे सिर्फ एफिशिएंसी 3 है। पहले तो मैं अपनी शील्ड उठा देता हूँ यहाँ से, मेरा एन्चेंटेड आर्मर। पहले गाइस मैं ये पूरा एरिया क्लियर करता हूँ, फिर मिलता हूँ। लेट्स गो, स्टार्ट कर दो अपना काम। तो गाइस इतना एरिया मैंने क्लियर कर लिया, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना। पहले सारी डर्ट को इधर रख देते हैं एंड यहाँ से ये निकाल लेते हैं। तो मुझे थोड़ी सी जंगल वुड चाहिए होगी, वो लेके आता हूँ मैं गाइस, फिर मिलता हूँ। ट्राइडेंट मेरे शुगर केन। ओह माय गॉड कितने सारे निकल गए। बाबू भैया ये तो स्कैम हो गया यार। ओके ये पानी में फेदर फॉलिंग में की ज़्यादा डैमेज नहीं पड़ेगा। फेदर फॉलिंग 3। लेट्स को थोड़ी सी वुड ले, नहीं वुड की ज़रूरत नहीं है। सो गाइस घर बनाना शुरू करते हैं। विलेजर ट्रेडिंग हॉल, मतलब ये पहले स्टोन लगाएंगे। 2 3 4 5 हाइट ऊपर गई एंड अब चलते हैं नीचे एमएलजी फील्ड एंड यहाँ पे एक ऐसे छोटा सा एक एंगल टाइप बना दिया एंड यहाँ पे भी स्टोन लगाते हैं। लेट्स वेट, स्टोन ब्रिक क्यों नहीं कन्वर्ट करता इसका एक स्टैक। ऐसे मुझे स्टोन कटर बनाना चाहिए। ट्राइडेंट की जगह मेरी पिकेक्स आ जाओ, हाथ में पिकेक्स रानी। तो मैंने किया कलेक्ट 1 2 3 4 5 को। अब यहाँ इतना स्टोन ब्रिक, हम जाएंगे नीचे। अब यहाँ से नीचे खींचेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ब्लॉक्स कर दिया आगे पीछे को। ज़्यादा बड़ा बना नहीं रहा गाइस मैं, तो मुझे पता है बाद में फिर मैंने न्यू बिल्ड कर लेना है। एंड इसको लंबा यहाँ तक लंबा चाहिए मुझे, मतलब चौड़ा इतना हो बस। यहाँ पे फिर ये ओपी केव है जहाँ से मैं डायमंड लाया था। एंड अब यहाँ को ऐसे वुड लगाते हैं। सो गाइस मैं वुड लगा के मिलता हूँ। यहाँ से ऐसे ऊपर कर दिया। ये टेम्पररी ब्लॉक्स तोड़ लेते अपने। दैट्स वाई गाइस मैं सिल्क टच अपनी पिकेक्स लाया हूँ। कलेक्ट कर लिए सारे। एक मेरी फ्रेंड देख लेते हैं, अभी इतना अच्छा नहीं है। इस रुको तो ज़रा 1 2 3 1 2 3 एक और कितने होते 1 2 3 3 है ना। एक सिंगल डोर रखेंगे बीच में, उसके साइडों में ग्लासेस। यहाँ को नीचे को एक ब्लॉक तोड़ के यहाँ पे ये डाल देते स्टोन एंड यहाँ पे अपनी वुड
एंड सारा गाइस मैं कंप्लीट करता हूँ। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब किए एंड वीडियो को लाइक किए। ओ भाई ये गाइस फेदर फॉलिंग जोन्स मेरे इस साले शूज पे लगी है, वो मुझे अपने डायमंड के आर्मर के शूज पे चाहिए थी, बट कुछ नहीं होता। ओ भाई इतना बड़ा, अबे यार शोर क्यों बचा रही है, उड़ देती जा साथ अगर मरना ही है तो। इसको भी मारेंगे, यहाँ से लेदर और फूड इकट्ठे कर लेते हैं क्योंकि गाइस बाद में हमें लेदर भी चाहिए। एंड लेट्स गो। बाकी वहाँ पे ग्लासेस आएंगे 1 2 3, हाँ यहाँ पे ग्लासेस आएंगे। एंड अंदरला फ्रेम रह गया, अंदरले फ्रेम पे हम लगाएंगे स्टोन ब्रिक्स ऐसे। एंड में हम जैसी इसकी आखिरी वाली वॉल है उस पे हम लगाएंगे वुड, जंगल वुड। पहले ये स्टोन ब्रिक्स वाला एरिया निपटते हैं। लेट्स गो। पहले तो गाइस मैं विलेजर से ले आऊँ, यहाँ पे विलेजर बिठा देता हूँ अपने ये न्यू हाउस में। सर ट्राइडेंट अब निकालने नहीं लगा, जाके सोते हैं। एंड गाइस जिसको नहीं पता, मैं अपनी गेम को अब जावा में कन्वर्ट कर देना है, अभी नहीं थोड़े दिन बाद या 1 to 2 मंथ्स लेटर मैं अपनी गेम को जावा में कन्वर्ट कर देने। एंड ये गाइस मेरा ओपी हॉर्स जिसका नामकरण नहीं हुआ। मैं पहले तो विलेजर्स को बोट में बिठा लेता हूँ, बाद में पता चले ये ज़ूबी विलेजर बनी हूँ। क्यों भाई, ओ भाई ओ हाँ उसको मारने जा रहा है, स्माइट ही पड़ेगी बेटे, बेटे स्माइट ही है 2 अटैक में। बट गाइस स्माइट मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। अब मैं क्या करूँ, स्वॉर्ड पे मिल गई तो मैंने ओ सॉरी एक्स पे लगा ली। फिर बैठ मेरे भाई, बैठ बैठ, अबे बैठ, दो दूसरी भी लगा दी उसके पास। अबे इसके अंदर बैठ, ऐसे बैठा बैठा, लेट्स को बैठ जा। हाँ बैठ गया गाइस ये गाइस मुझे 2 विलेजर चाहिए थे बस, जो कि हो गए हैं अपने कंप्लीट। अपना फूड और वाटर बकेट नीचे निकाल लेते हैं। एंड ये TMLG जो कि मैं मूड में ही नहीं हूँ। गाइस मैं पूरा हाउस कंप्लीट करता हूँ फिर मिलते हैं। गाइस एक बात बताऊँ आपको जितना भी मेरे पास स्टोन है कहाँ से आया। गाइस ये देखो, तू ये यहाँ पे क्या कर रहा है, एक ही अटैक में क्या क्रिटिकल। ये गाइस ये देखो पूरा एरिया यहाँ से लेकर ये पूरा स्टोन लिया है मैंने, ये अपनी सिल्क टच वाली पिकैक्स से। अबे एंडरमैन भाई आगे से आप पीछे से मत आइए। ये जब पीछे से आता तो बहुत डर लगता है। क्या बेटे, इस ब्लॉक पे आना, उसको फाइनली मार दिया, कुछ देख गया। अबे यार एंडरपल चाहिए। गैस वैसे मैं ब्लिजर्ड्स निकाल के आया हूँ बिकॉज इस वर्ल्ड में कुछ धमाका भी करना है अभी। अगर गाइस आप वन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कराए तो एक आपके लिए सरप्राइज है, पहले आप करा दीजिए फिर आपको सरप्राइज भी देंगे। एंड ऊपर चलते हैं।
सो गाइस ओहो हो। सो गाइस मुझे एक चीज पता लगी अभी अभी, जैसे मैं स्टिल खड़ा हूँ अपने प्लेयर को, मेरी बो देखो गाइस ऑटोमेटिकली हिल रही है। एक्स नहीं हिल रही, हिल रही है थोड़ी बहुत, हिल रही है दोनों। मुझे स्टोन ब्रिक्स की शायद कमी हो, सॉरी नहीं कमी नहीं होगी, वुड लेके आनी पड़ेगी एक बारी मुझे जाकर। यहाँ पे गाइस कॉर्नर्स पे फिल करते स्टोन अपना, जितना भी है दे दो काम आएगा। ये गाइस मैं कॉर्नर्स पे फिल हो गए हैं शायद। ये पिग था शायद इधर घूम रहा, मेरी आंखों का अंधेरा है। एंड अब इसकी छत बनानी शुरू करते हैं, जो कि बनेगी वुड से। पहले तो मैं थोड़ी सी ग्लासेस ले आता हूँ, मतलब स्मेल्टिंग के लिए लगा देता हूँ ग्लासेस। ग्लासेस मुझे पता कहाँ पे मिलेंगे मुझे। एंड थोड़ी सी वुड भी उठा लेंगे। ये लिया मैंने प्लैंक्स, मेरा ओपी ट्राइडेंट। तो गाइस यहाँ पे एक पैरट घूम रहा है, उसको टेम करने का तो बहुत दिल है। मैं यहाँ पे कहीं पे सीड्स निकाल लेता हूँ, जंगल है मतलब यहाँ पे साइडों पे मैंने बोन मिल बहुत ज़्यादा दिया है, क्या पता मुझे यहाँ पे सीड ही मिल जाए। अभी यार सिल्क से नहीं तोड़ना चाहिए मुझे, सिल्क से चांसेस कम हो जाएंगे शायद, बाकी हमको नहीं पता। नहीं तो फिर कितने हो गए? अबे 4 तो इनफ है। किधर है तोता जी? पैरट भाई मेरे, ओ मेरे भाई, तेरे पास से फिश चाहिए। अबे आजा नीचे, ये देख ले सी टॉफी खिलाऊंगा, टॉफी टॉफी। अबे नीचे नहीं आ रहा, किधर गया? आवाज तो आ रही है इसकी, ये रहा, ये देखते हैं। गाइस फाइनली हमने एक पैरट टेम कर लिया है, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे बैठा है। गाइस आज तो ओपी ओपी कंटेंट मिल रहा है मुझे। मेरा ट्राइडेंट कुछ नहीं होता बेटा जी, ऐसे जाएंगे गाइस। गाइस बहुत गलत सीन हुआ ये देखो, मैं ट्राइडेंट से आ रहा था, मेरा पैरट यहाँ पे आके बैठा। पैरट वाज सीन बाय फेयरनेस। गाइस ये बहुत ही गंदा सीन हुआ, मुझे रोना आ रहा है। मेरा पैरट मर गया, मेरा पैरट मर गया इसी नाराजगी में। गाइस इस पिग का कत्ल होगा। मेरा पैरट मर गया भाई, उसका नामकरण भी नहीं हुआ अभी तो, मुर्गी मेरा पैरट मर गया। गाँव माता मेरा पैरट मर गया। अभी दो मेरा पैरट मर गया भाई। आज एनिमल सारे गए जितने भी मेरे सामने आएंगे आज, बस मेरे फार्म वाले नहीं, कौन से फार्म है उनको बख्शूंगा मैं अभी। भाई मेरा पैरट मर गया, तू बच कैसे रहा है भाई? मेरा पैरट क्यों मरा भाई साहब? ये गया, तू भी गया। अब और आओ एनिमल्स, मुझे गुस्सा आ रहा है कि मेरा इतना प्यारा पैरट था, इतना सुंदर सुशील था, मर गया। गाइस वैसे ग्लासेस मेल्टेड थे, मैंने चेक नहीं किए। यार मुझे चारकोल बनाना आ गया। वैसे मैं आपको इस वीडियो के आखिरी में दिखाऊंगा, पहले मैं छत बना तो घर की, क्योंकि वैसे वीडियो बहुत लंबी हो गई है। सो गाइस छत हो गया रेडी, अब मुझे डोर लगाना पड़ेगा।
फ्लोरिंग की गाइस मैं कारपेट लगाऊंगा फ्लोर पे, वो मैं ऑफलाइन लगा दूंगा। एंड मुझे अब क्राफ्ट करने हैं डोर्स। अबे यार 2 चाहिए होते हैं, एक ही चाहिए वैसे तो। अंदर को लग जाए ना फिर। अबे नहीं, आयरन डोर लगाना है, विलेजर तो खोल के भाग जाएंगे। एंड गाइस मैं अब सब कुछ करके फिर ही मिलता हूँ। एंड गाइस मैं आयरन डोर लगा कर ले आया हूँ। एंड मेरे पास बटन चाहिए एक। लेट्स गो बटन, ये मैंने लगाया बटन। अबे नहीं खुला, पहले तो रात हो गई है, सूखी आते हैं, जल्दी जल्दी दिन कर देते हैं। हेलो हेलो, गुड मॉर्निंग गाइस, दिन हो चुका है जी। एक ही खाऊंगा, फुल हो जाएगा गाइस, देखना आप। एक हाफ कम हो गया। ये रहा मेरा दुश्मन। एंड यहाँ पे बटन तो नहीं चलेगा। रुको तो जरा, सब्र करो। ओपी बोलते हैं। एक बटन और चाहिए, उसको मैं यहाँ पे लगाऊंगा। इसको शायद मैं यहाँ से भी खोल सकूं। ये गाइस ऊपर लगेगा तो फिर विलेजर्स बटन शायद नहीं खोल पाएंगी। ये मैं क्या कर रहा हूँ, पहले तो मुझे ग्लासेस की जगह मेरी फेवरेट डर्ट। चलो गाइस ये तो खुल रहा है, पहले तो ये सब कुछ तोड़ना पड़ेगा फिर से। ये मेरा डोर भी। ये गाइस विलेजर्स लाने अभी तो गाइस मैं विलेजर्स ट्रांसफर करता हूँ, फिर मिलता हूँ। अरे ये 2 बैठे हैं दोनों बोट्स में गाइस, एक का शायद मुझे कत्ल करना पड़ेगा यार, वैसा हो सकता है। एक तो गया, यहाँ से ब्लैक ट्रांसफर करके आते हैं। तेरे भाई को ही मारा, सेम तेरे जैसे ही वर्क करता था। ओ भाई, अब ओ शिट, मैंने गलती कर दी। वेट, मैं स्लैब्स क्राफ्ट करता हूँ गाइस 64। वहां पे वुड हो गई मेरे घर पे। सो गाइस स्लैब्स हो गई हैं क्राफ्ट, 64 कर ली मैंने, ज़्यादा हो गई वैसे। स्लैब्स क्राफ्ट एक यहाँ पे लगा देते हैं, ये कैसे कर लेते हैं। अब ब्लॉक ही बन गया ये तो। अब इसको ब्रोक कर देते हैं, शायद ये स्लैब से ऊपर से निकल जाए। लेट्स ट्राई। नहीं जा रहा गाइस, इसको कोई भी हालत से मुझे ट्रांसफर करके आना पड़ेगा। एनीवेज इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको आज वाली वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कर लें चैनल को। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय बाय।